इस बार मैं इसको आसमान में फेंकेगा। हेलो हाय फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स। आप सबको पहली सुबह के साथ हैप्पी दिवाली फ्रेंड्स। दिवाली कल थी, आज सुबह हो गई है। और चलिए फ्रेंड्स, आज सुबह पटाखे छुड़ाते हैं। हाँ? क्योंकि फ्रेंड्स कल है गोलू पटाखे छुड़ा रहा था, उसका हाथ जल गया तो पटाखा छुड़ाना बंद हो गया और हम पूजा करने लगे। इस हाथ में ना, इसमें और इसमें जल गया है। आज चलते हैं पटाखा छुड़ाते हैं ना। हम छुरछुरी तुम छुरछुरी। हाँ। तो चलिए फ्रेंड्स, छुड़ाते हैं पटाखे। बूम! देखो छोड़ दिया गोलू, उधर छोड़ रहा है। चलो चलो देखते हैं तो कहाँ छोड़ा है। छतवा किनारे लम्बा से छोड़ा था मुर्गा। काली जरलवा डराता के छुड़ाने चलो चलो। देखो कैसे निन्या चढ़ रही है, देख चढ़ जाती है पूरा सीढ़ी पर। या ओह, पैंट पहनी है इसलिए नहीं चढ़ पा रही है। जीन्स पैंट पहन लिए है। चढ़ गई छत पर, दौड़ लगाने लगी। पापा हाँ चलो चलो। देखो मुहवा किधर किया है, देखिए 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 पटकवा का मुहवा किधर किया है और जला किधर है, तभी जलता है। ये वाली गड़बड़िया पूरा लगे लोहा देखा है, देखा कर लोहा देखा नहीं। छुरछुरी खराब दे दिया है, ठग दिया साले ने। 25 रुपए में छुरछुरी दिया था डब्बा। दूर करो दूर करो दूर करो। चलो जाने दो, छुरछुरी खराब है। आय हो गोलू, इतना भयंकर आवाज के साथ धुआं, मतलब कान हिल गया यार। फ्रेंड्स बड़ी जबरदस्त ये तो बोला, एकदम कान हिल गया मेरा। जो भोपू बज रहा था ना मेरे कान में, वो शांत हो गया। तुम्हारी छुरछुरी लोकल दे दिया क्या अनन्या? रंगीन है लेकिन जल नहीं रही है, ने ठग दिया। चटाई बम देखो चटाई बम। ये देख सकते हैं कौन सा बम? 26 मिनी बुलेट बम वाला बोलू। हाँ। कान अपन ऐसे कैले हजार आई धड़ाम से मारा कान में। हम अपने टॉपी से कान टोपे भाई। हम तक खाना भाई मज्जो धैली छोटा हो, छोटा का कमाल करी। कभी छोटा तो इसे हथवा बोला बता। देखते हैं क्या करता है। वाओ क्या हो गया तुमको? क्या हो गया? चल का कहाँ गोड़ मुड़ गया, दिखाओ। गोड़ मुड़ गया। नन्या को चोट लग गया फ्रेंड, देखिए पटाखे से। ये देखिए इसके अंगूठे में, ये देखिए काला हो गया उसका। वो मिट्टी आके मार दिया इसके पैर में। देखिए मुंह बना के बैठी है। पटाजी थोड़ा देरी में ना बाय बाय कहता। हैप्पी दिवाली बोल दो। अच्छा बोल दे। हंस अच्छा हंस दे। हंस दी मिट्टी हंस दी। बैठ रहो ना, हम चटाई बम छोड़ के आते हैं। या देखा कितना दूर दूर भागे हैं सब। अरे एक तो वहीं को बोला था यो, सब लोग मर गया बे। देखो कोई जिंदा नहीं है। सभी अपन लोग चल रहे हैं अब खेत में पटाखा बोलने, क्योंकि उधर हमारे बैल बहुत तेज जचक रहे थे, फूटा पगा उखाड़ कर भाग जाते, इसीलिए अब हम लोग आ गए हैं खेत में। हम बड़ा वाला बम छोड़ेगा, तुम छोटा वाला बम छोड़ेगा, ठीक है?
ठीक। इस बार मैं इसको आसमान में फेंकेगा, है ना, ऊपर। नीचे आके बोलता है, ऊपर फेंकता है तो नीचे आके बोलता है। साला मोटू बम खत्म हो गया यार। ये देखो, ये पतलू बम, ये तो साला छोटा भाई है यार, ये छोटा था। वाओ, बोल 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 बोल। या देखते हैं कितना पटाखा बचा हुआ है ना। एक मोटा बम है अभी भाई। तुम्हारा पतलू बम थोड़ा सा बचा है, इसको तुम बोलाना, ठीक है? ठीक है। मैं इस अपने मोटे वाले को बुलाता हूँ। अंतिम बचा है, लास्ट। जय हो मैया की। भाई थोड़ा दूरी पर रहो। बोल बोल बोल, ये तो लास्ट वाला ठुस हो गया। फ्रेंड्स, अभी मैं पटाखे छोड़ चुका, बहुत बूम बूम करके बोल रहा था पटाखे, लास्ट वाला फिश कर गया। फ्रेंड्स, अभी अब आर्यन का नंबर है और ये अपना पटाखा छोड़ेगा, थोड़ा सा बचा हुआ है। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को समाप्त करते हैं और वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दिएगा, क्यों? हाँ। मिलते हैं ऐसे ही धमाकेदार वीडियो लेकर अब होली में पटाखे छोड़ेंगे। तो फ्रेंड्स, हैप्पी दिवाली आप सबको, और आप सबके पूरे परिवार को। आप भी पटाखे छोड़िए और मिठाइयाँ खाइए। चलते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में ऐसे धमाकेदार ब्लॉग लेकर के।